हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं रोजालिन। आज हम बनाएंगे दाल पालक। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए लेकिन शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मेरे बेल आइकन को क्लिक करें मेरी हर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दाल पालक बनाने के लिए हमें चाहिए पालक, जिसको हमने अच्छी तरह से धोकर बारीक काट लिया है और ये 250 ग्राम है। और साथ ही हमें मूंग दाल चाहिए 200 ग्राम, जिसको हमने खाली कढ़ाई में भून लिया है। और सरसों के दाने और 2 ग्रीन चिली और 2 रेड चिली और 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, जिसको हमने चॉप्ड कर लिया है। और एक प्याज और एक टमाटर को हमने रफली चॉप्ड कर लिया है। और साथ ही हमें चाहिए ऑयल और नमक। सबसे पहले हम एक डेगची में पानी ऐड करेंगे 1.5 गिलास। गैस को ऑन कर लें। पानी गर्म होने लगी है। अब हम इसमें दाल को ऐड कर लेंगे। 1 तिहाई चम्मच हल्दी डाल दें और साथ ही हाफ चम्मच नमक इसमें ऐड करेंगे और इसको कवर कर लेंगे। मेरी रेसिपी को एंड तक देखें। एंड तक देखने से ही आप इसे पूरी तरीके से समझ पाएंगे। और इसे पकने के लिए 5 मिनट तक हम ऐसे ही वेट करेंगे। 5 मिनट हो चुके हैं। चलिए चेक कर लेते हैं दाल का हाल क्या है। और देखिए, ये हमारी दाल जो है दिख रही है, पक गई है। इसे ज़्यादा पका नहीं सकते हम, क्योंकि हमें पालक को इसमें ऐड करना है। तो अभी हम पालक को ऐड करेंगे और साथ ही नमक डाल देंगे, क्योंकि पहले ही भी हमने नमक डाला था। तो इसमें हम बराबर जितना नमक लगेगा उसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। फिर से इसे कवर कर लेंगे। चेक कर लेते हैं। तो देखिए, ये हमारी दाल जो है इसका कलर चेंज होने लगा है, आप देख सकते हैं। हम इसे हाथों में चेक करेंगे। देखिए, क्योंकि पालक तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता है पकने के लिए, ज़्यादा जल्दी ही पक जाती है। अब गैस को ऑफ कर लेंगे और कढ़ाई को गरम कर लेंगे। और ऑयल हम इसमें डाल देंगे 3 टीस्पून। तेल जब गरम हो जाए हम उसमें डाल देंगे 1 तिहाई चम्मच सरसों के दाने यानी मस्टर्ड सीड। रेड चिली और ग्रीन चिली को भी ऐड करेंगे। प्याज अच्छी तरह से चला लेंगे इसको। इसका कलर ब्राउन कलर होने तक हम ऐसे ही इसको सौटे करते रहेंगे। लहसुन को भी डाल देंगे। देखिए, इसका कलर जो है थोड़ी थोड़ी चेंज होने लगी है। टमाटर को ऐड कर लेंगे। और आप मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, ऐसे ही इजी और सिंपल रेसिपी मैं आपको दिखा सकूं। फिर से इसे दोबारा चला लेंगे। टमाटर हमारी गल चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दाल पालक को और गैस का फ्लेम मीडियम रखें। सारे दाल को हमने डाल दिया है। अभी अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, हमारी दाल तड़का भी बनके रेडी हो चुकी है। अब हम इसको बोल में निकाल लेंगे। तो ये हमारी दाल तड़का बनके रेडी हो चुकी है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और साथ ही मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए फ्रेंड्स। थैंक यू।